असलावलेकूम एवरिवन वेलकम टू बी नैशनल सीक्रेंट्स आज मैं आपके साथ एल्प्सकूटनेस केलोड ब्राइटनिंग शावर जेल का रिव्यू शेयर करूंगी एल्प्सकूटनेस के सभी प्रडेक्ट आपको पॉपर.ड़ कॉम पर ही मिलेंगे इसकी पर्चेस लिंक मैं आपको डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दे दूगी इसके तीन वेरियंट तो मैं ट्राइ कर चुकी हूँ और उनके रिव्यू भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किये है जो के इस चैनल पर मेरे एवेलेबल है तो आप प्लिस चेक जरूर करना इस शावर जेल के प्राइस है 125 रुपीज कॉंटिटी आपको 200 एमेल की मिल जाएगी और शेल्फ लाइफ 3 येर्स की डीवी है इस पर लिखा हुआ है कैरोट ब्राइटनिंग शावर जेल ये प्रोडेक्ट क्लेम करते हैं इनहेंस्ट विट विटामिन्स रिच इन नूट्रियन्स स्मूथ एंड मॉस्टर्वाइजिंग इट मिंस के आपके स्कीन के लिए बहुत ही जादा अच्छा प्रोडेक्ट है ये प्लास्टिक की बोटल में आता है ट्रांस्पेरेंट सी बोटल है सेफ पेकिंग है ट्रैविलिंग के लिए काफी सही प्रोडेक्ट दिया हुआ है फ्रेग्रेंस की बात करू तो मुझे कुछ खास नहीं लगी इसकी फ्रेग्रेंस ठीक है ओके ओके fragrance है इसकी प्रोडेक की बात करूँ तो ये बहुत ही अच्छा और सही consistency में आता है और इसे जाग भी काफी अच्छी होती है बहुत ही कम quantity आपकी full body के लिए enough हो जाती है which is very good इसकी fragrance भी बहुत जादा देर तक नहीं रहती ये शावर लेने पर fragrance खतम हो जाती है जैसे कि इस पर लिखा हुआ है कि ये brightening shower gel है तो guys ये बहुत ही अच्छे से जाग करता है और ये आपके body को deeply clean भी करता है excess oil को भी ये remove करता है जो भी गंदगी है उसे ये clear करता है और शावर लेने के बाद आपकी skin clear हो जाती है एकदम smooth लगती है और ये tan को भी remove करने में काफी helpful है क्योंकि ये skin को deeply clean करता है और उससे आपके skin पर एक गुरापन आजाता है it means के मतलब आपकी skin deeply clean हो जाती है तो एक clear सी skin लगती है आपकी मुझे ये product अच्छा लगा price और quantity के हिसाब से ये product काफी अच्छा दिया गया है इसका result भी अच्छा है आप इसे try कर सकते हैं अगर आप shower लेने के लिए किसी soap का use करें तो उससे ये hundred times better है तो आप shower gel try करें अगर आपके लिए review helpful है तो इस वीडियो को like और share करें अपने friends और family के साथ आप share कर सकते हैं नेक्स वीडियो में इंशालला बाइ गाए